वेलकम बैक टू माय चैनल दोस्तों, मैं भी जैसे एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं अभी हाईवे पे कहीं पे गुड़गांव में। और बेसिकली दोस्तों अभी आपको याद होगा कि मेरी लास्ट वीडियो में आपने देखा था कि मेरी बाइक का टायर पंचर हो गया था। इंस्टेड कि मैंने इसमें फार्मूला एक्स जेल डाल रखा था, उसके बावजूद भी तो वो सारी वीडियो यहाँ पे ऊपर लिंक में आ रही है, आप देख लीजिएगा कि उसका क्या हुआ और फार्मूला एक्स फेल हुआ या पास हुआ। और मैं डिटेल में फिर नहीं बता रहा हूँ, लेकिन दोस्तों उससे वहाँ से एक चीज़ मैंने सीखी। आपको मैंने वहाँ पर ये भी चीज़ दिखाई थी कि जब भी मेरी बाइक का टायर खुलता है या रॉयल एनफील्ड की कोई भी जो रियर डिस्क वाली गाड़ी है उसका टायर ओपन करते हैं तो बहुत दिक्कत होती है लगाने में। और कोई अगर एक्सपर्ट बंदा नहीं मिलता वहाँ पे तो आपको प्रॉब्लम होती है। और वैसे 20 बार मैं खुलवा चुका हूँ इसका पिछला रियर टायर, लेकिन डिस्क की वजह से बहुत दिक्कत होती है बार बार, और मेरे हाथ भी बिल्कुल ब्लैक हो गए थे। अब वहाँ से जो चीज़ मैंने सीखी दोस्तों वो आपको बताता हूँ। पहले आप छोटी सी क्लिपिंग देखिएगा। मैं वहाँ से निकला था और मैं फ्रस्ट्रेट हो गया था क्योंकि इसका डिस्क पैड में जो है वो इसका जो रिम, मैं आपको समझाता हूँ। वैसे ये जो देखिए दोस्तों, ये होता है पूरा रियर डिस्क का, मैं फिलहाल अभी बता रहा हूँ। जैसे ये होता है पूरा डिस्क का सेटअप, और यहाँ पे डिस्क पैड अंदर होते हैं, इसमें अंदर की तरफ डिस्क पैड होते हैं, अगर आप देख पा रहे हो तो। और ये डिस्क पैड इस डिस्क वाले प्लेट पे लड़ने लगा था, और ये कई बार मेरे साथ होता है। और वहाँ से मैंने कोई चीज़ सीखी। तो पहले अब इसके पहले छोटी सी क्लिपिंग देखिए। मैं वहाँ से निकला था और थोड़ा फ्रस्ट्रेट हो गया था क्योंकि यहाँ पे ये डिस्क पैड डिस्क वाले प्लेट में टकरा रहा था। तो ये छोटी सी क्लिपिंग देखिए पहले आप। जब दोस्तों बाइक पुरानी हो जाती है ना तो ये किटर पिटर चिटर चिटर की आवाज़ कहीं ना कहीं से आने ही लगती है। और थंडरबर्ड में एक प्रॉब्लम है, मतलब पुरानी जो रियर डिस्क ब्रेक की बाइक्स हैं रॉयल एनफील्ड की, जितनी बार भी आप डिस्क में काम कराते हो या बदलवाते हो या फिर साफ़ सफाई कराते हो और डिस्क फिर से खोल के सेट कराते हो ना, तो ये 100-150 किलोमीटर में एक खटर खुटर आता ही रहता है। ब्रेक मारोगे सही हो जाएगा, और उसके मतलब ब्रेक जैसे आप दबाओगे ना तो सही हो जाएगा। दिखाता हूँ। समझ में आ रहा है? और जैसे ब्रेक में दबाऊंगा ये आवाज़ चली जाएगी। तो चलो वो अभी 100-150 किलोमीटर में या मैक्सिमम 70 किलोमीटर 80 किलोमीटर में ठीक हो जाता है। वो हर बार की कहानी है, कुछ कर नहीं सकते आप इसमें। होता है, हर गाड़ी की अपनी लिमिटेशन है, इसकी भी है। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन जो मैं आपको दे रहा हूँ वो बिल्कुल गलत है। मतलब दे रहा था जो पीछे वाली क्लिपिंग है कि गाड़ी पुरानी हो जाती है, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है और डिस्क पैड आपके लड़ने लगते हैं, रॉयल एनफील्ड में दिक्कत होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। और जो मैंने चीज़ सीखी वो आपको बताता हूँ दोस्तों। होता क्या है देखिए, अब आपको समझाता हूँ बाइक में क्या प्रॉब्लम होती क्या है। जितने भी लोग होते हैं जो इन बाइक्स को नहीं सेट कर पाते, डिस्क सेट नहीं कर पाते, वो इसके डिस्क को लगाते हुए कभी कभी क्या होता है, ये देख रहे हैं ये ब्रेक पे पैर पड़ जाता है। सबसे पहली बात तो ये होती है जिसकी वजह से एयर ले लेती है। और या ये होता है कि कभी कभी पेचकस से, फिर से दिखाता हूँ कैमरा घुमा के, कभी कभी पेचकस से क्या होता है, इन पार्ट्स को ना ये दूर करने के लिए, मतलब जो ब्रेक पैड्स हैं उनको हटाने के लिए पेचकस डाल के उसमें ऐसे घुमाते हैं ताकि वो पैड छोड़ दे और ये सेट हो जाए, मतलब व्हील पूरा सेट हो जाए। तो जब भी कभी नौसिखिया बंदा या कोई जो एक्सपर्ट बंदा नहीं है जो डिस्क वाले बाइक्स के टायर को निकाल के अच्छे से सेट कर पाता है, तो अगर वो नहीं है तो ये प्रॉब्लम ये होती है, वो इसको ज़बरदस्ती टेढ़ा करता है, जिसकी वजह से ये इसमें एयर चली जाती है। जो पाइप होती है ना, या डिस्क पैड का पूरा सेट होता है, इसमें एयर चली जाती है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, देखिए बताता हूँ आपको। अगर आप देख पा रहे हो, ये देखिए, ये जो नॉब होता है ना, ये वाला नॉब, इससे एयर निकाली जाती है। अगर आपको लगता है प्रॉब्लम होती है आपको, और ये आपको लग रहा है कि यार ये मेरा डिस्क पैड बार बार इसमें टच कर रहा है, प्रॉब्लम हो रही है, तो इस वाले नॉब को थोड़ा सा ढीला करते हैं। इस वाले नॉब को थोड़ा सा ढीला करा लीजिए, ढीला करा के एयर निकाल दीजिए, और उसके बाद आप देखेंगे कि आपके जो डिस्क पैड्स हैं वो इससे दूर हो जाएंगे, मतलब गैप बन जाता है और उसकी वजह से लड़ना बंद हो जाता है। तो ये एक सीख है जो मैंने सीखी है अपने डिस्क पैड को बार बार खुला के 20 बार जो है टायर निकलवा के, और अल्टीमेटली हर बार यही काम करता है। अगर आपने कभी रियर टायर खुलवाया है और अगर आपका डिस्क पैड आपके डिस्क व्हील में, मतलब ये वाली चक्री में लड़ने लग रहा है, तो आप ये मत सोचिए कि उसने गड़बड़ कर दिया।
और मतलब हमारी गाड़ी पुरानी हो गई है। प्रॉब्लम ये होती है कि कभी कभी एयर ले लेता है लगाते वक्त, और हम क्या करते हैं, हम ये एक्सेल जो है ढीला कराते रहते हैं, ये प्रॉब्लम चेन टाइट कराते रहते हैं। मतलब हमें लगता है कि हमारे जो व्हील्स है उसी में दिक्कत आ गई है। तो व्हील का एडजस्टमेंट बिल्कुल सही होता है, क्योंकि ये जो अगर आपने लाइंस मिला ली ना तो ये एडजस्टमेंट बिल्कुल सही होता है। उसमें और कुछ नहीं करना आपको करना ये है कि डिस्क पैड सेट करने के बाद हल्की फुल्की अगर आवाज़ आ रही है, लड़ रहा है इस डिस्क प्लेट में, तो आप इसमें से एयर निकलवा दिए, हल्का सा तेल गिरेगा। और उसके बाद क्या करिए, इस वाले नॉब में बाद में जाके आप अपना ऑयल का लेवल भी देख लीजिए, ताकि ये ना हो कि ऑयल थोड़ा सा गिरा फिर यहाँ से गया। और आप एक काम करो, अभी जैसे जाओगे ना, यहाँ से घूमो, हाँ, उसके बाद आप दिल्ली वाले रूट के लिए फिर से इस पे आओगे। ये जो नीचे जा रहे हैं ना रास्ता, बेसिकली जो कंक्लूजन क्या है दोस्तों, बीच में थोड़ा छूट गया था। तो अपनी बाइक को ब्लेम करने से पहले देखिए, मशीन ही है, अगर प्रॉब्लम कोई होती है तो उसको ठीक भी किया जा सकता है। बस खाली ये होता है कि थोड़ी सी नॉलेज होती है किसी को नहीं होती है। उसमें कोई अपना कंक्लूजन ये दे दे कि नहीं भाई बाइक ख़राब होती है पुरानी होने के बाद, जैसे मैंने बोला उस वीडियो में, तो वो गलत बोला। मैंने इसलिए अपलोड नहीं किया था और मैंने 2-4 दिन वेट किया उसको चीज़ को समझने के लिए कि होता क्यों है। तो बाइक पुरानी नहीं होती है, और मतलब बाइक ख़राब नहीं होती है, पुरानी होती है, लेकिन उसके पार्ट्स ख़राब होते हैं। और वो पार्ट्स देखो मशीन ही है, बदल दोगे तो सही हो जाएगा। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों, आपको बतानी थी। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है अगले डिस्क में या पिछले डिस्क में, ज़्यादातर मैंने देखा रॉयल एनफील्ड में ये दिक्कत होती है, क्योंकि जो गैप्स होते हैं प्लेट्स और डिस्क पैड के बीच में काफ़ी कम होता है, और एयर लेने की वजह से आवाज़ आने लगती है। तो इस वीडियो से अगर आपको कोई हेल्प मिली हो दोस्तों, तो ये वीडियो शेयर करिएगा अपने और राइडर फ्रेंड्स के साथ। इस तरह की और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस दोस्तों मैं लेके आता रहता हूँ। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, और मैं चला दिल्ली की तरफ। पीस।